च्युइंगम चबाना चिप्स खाने से अच्छा है। अगर आप भूखे हैं और आपके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, तो अगर आप च्युइंगम चबा लोगे तो आपको इतनी भूख नहीं लगेगी। फैक्ट नंबर 2, ट्रैवलिंग करते वक्त बहुत से लोगों को वॉमिटिंग करना सा फील होता है। अगर आप उस वक्त च्युइंगम खाओगे तो आपको ऐसा कुछ फील नहीं होगा। फैक्ट नंबर 3, प्लेन में सफर करते वक्त अक्सर लोगों को कान में पेन होता है या फिर उनके कान में अजीब सा फील होता है। अगर आप उस वक्त च्युइंगम खाओगे तो तब आपको ये इश्यू नहीं होगा। क्या इससे पहले आपको इस फैक्ट का पता था? अगर नहीं पता था तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा और इस तरह के मज़ीद वीडियो देखने के लिए अरीशा टीवी को सब्सक्राइब करें।